अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि जानते हैं, मैं आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ बहुत ही कमाल की और बहुत ही लो प्राइस में। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू हुआ, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन पे हल्का सा पुश कर दें, जो कि तमाम माल आने वाली वीडियो मेरी आप सब भाइयों तक आ सके। आज मैं आपको बहुत ही कमाल बाइक दिखाऊंगा 2019 मॉडल 125, जो कह लेंगे लो प्राइस में है। जो भाई मेरे वीडियो देखते हैं, जिन्हें अच्छी लगती हैं, वो मुझे मैसेज वगैरह कमेंट्स करके शॉप पे आके बाइक वगैरह विज़िट कर सकते हैं। अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊंगा 2019 मॉडल 125, जिसे अभी नंबर नहीं लगा हुआ, टोटल ही जेन्युइन है। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि मैं बता रहा था, अभी आपको मैं रिव्यू करवाऊंगा 2019 मॉडल 125, जो टोटल ही जेन्युइन है और कुछ किलोमीटर चला हुआ है। ये देखें, ये 2019 मॉडल 125 है। चेन कवर्स, चिमटर्स, ये देखें शॉक्स सारे टोटल ही कह लेंगे स्क्रैच लेस हैं और टायर भी बिल्कुल न्यू है। 2019 मॉडल 125 है। ये देखें जी, मैग्नेट टॉपा भी स्क्रैच लेस है और जेन्युइन है और टैंकी टॉपा भी बिल्कुल स्क्रैच लेस है। ये देखें, अभी आपको मैं बैक से रिव्यू करवाऊंगा। ये देखें, टोटल ही होंडा न्यू है। जो भाई 2021 मॉडल लेना चाह रहे हों, वो ये मॉडल ले सकते हैं और नंबर अपनी पसंद का लगवा सकते हैं ऐसे। ये देखें, टोटल ही न्यू 125 है। अब आपको मैं टैंकी टैप पे विजिट करवा दूँ। ये देखें जी, और ये बिल्कुल मुनासिब प्राइस में है। ये भाई जो लेना चाह रहे हों, वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। ये देखें जी, इस साइड से देखें, इंजन देखें, पत्तीस के ऊपर देखें डेकोरेट्स हुई है, होंडा लिखा हुआ है और इंजन ब्रेक का कलर भी शाइन में है। अभी टोटली ही न्यू है होंडा। ये देखें चला कितना किलोमीटर है, यहाँ पे वो भी दिखाता हूँ। 15,000 किलोमीटर।